नमस्कार, स्वागत है आपका पर्दाफाश लाइव में। इस वक्त मैं हूं सुशील बालेश्वरी। तो इस वक्त की सबसे बड़ी जो खबर हमारे पास चलकर आ रही है वो उत्तर प्रदेश सीतापुर की ओर से आ रही है, जहां पर आवारा कुत्तों ने 7 मासूम बच्चों को बुरी तरीके से जख्मी कर दिया है। ये घटना पहली नहीं है, इससे पहले भी कई मर्तबा उत्तर प्रदेश सीतापुर के भीतर में आवारा कुत्तों ने बच्चों को इस तरीके से ही जख्मी किया था। सरकार और शासन प्रशासन कहीं ना कहीं फेल होती नजर आ रही है, लेकिन खामियाजा इन मासूम बच्चों को भुगतना पड़ रहा है। देखिए इंद्रपाल सिंह की खास रिपोर्ट। फोटो डाल शक्ल लो। क्या मामला है पूरा इसका बताएंगे आप? ये इसको कुत्ता ने काटा। कहाँ पर, कैसे? ये गांव में के घर के सामने खड़े थे, खेल रहे थे, उसी के सामने आए, द्वारे पर काटी गई कुत्ता। तो आप कहाँ पे थे? अब हम सब लोग खेत में रहा, जब सुने तब आए। तो कितने कुत्ते थे? कुत्ता ये कुत्ता था। एक कुत्ता था। हाँ। प्रशासन ने तो अभी इतनी कार्रवाई की, सब कुछ जांच की, कुत्ते पकड़े गए हैं। क्या आपकी ये नज़र में है कि कुत्ते अभी तो पकड़े गए हैं? ना हमका तो ना नज़र में यहाँ कुत्ता पकड़ेगी। कोई कुत्ते पकड़े नहीं गए? हाँ ना कुत्ता पकड़ेगी। इसमें बच्चे कितने घायल हुए? बच्चे 3 तो घायल ही हिया भये हैं और 2 तो बड़ी यहाँ काटी है, वहाँ भी घायल पड़े हैं, वो दूसरी अस्पताल लग गए हैं। कितने? 5 बच्चे हैं? 5 बच्चे। क्या नाम है आपका? हमारा नाम सलीम है। कहाँ रहते हैं? मेवड़ी छुला। आपका कौन सा बच्चा है? हमारा बच्चा वो सामने। अच्छा, इलाज चल रहा है? हाँ इलाज चल रहा है। ये है पर्दाफाश लाइव।